अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन चिनोपोडियम है। आज मैं आपको क्लिनिकली इस दवा का यूज़ बताऊंगी कि क्लिनिकली इस दवा को हम कहाँ इस्तेमाल करते हैं। तो क्लिनिकली इस दवा का इस्तेमाल जो है ख़ास तौर पर कान के हवाले से किया जाता है। कान की मुख्तलिफ़ ख़राबियों में अंदरूनी कान की ख़राबियाँ हैं, मिडल ईयर की ख़राबियाँ हैं, कान से मुतल्लिक़ असब जो हैं उनकी ख़राबियाँ हैं, बहरेपन की ख़राबियाँ पाई जा रही हैं। बहरेपन की मुख्तलिफ़ यानी कि स्टेजेस के हवाले से जो है उसमें इस दवा का इस्तेमाल है। मुख्तलिफ़ स्टेजेस के हवाले से कहने का मतलब ये है कि एक तो होता है मुकम्मल बहरापन, एक होता है वो बहरापन जिसमें हम हाई पिच साउंड जो है सुन सकते हैं, लो पिच साउंड नहीं सुन सकते। फिर एक वो बहरापन होता है जिसमें हम सॉफ्ट वर्ड्स नहीं सुन पाते हैं। एक बहरापन वो होता है जिसमें हमें इंसानी आवाज़ें नहीं आती हैं, लेकिन बाकी दूसरी आवाज़ें जो हैं वो हम क्लियरली सुन सकते हैं। ये कान के हवाले से जितनी भी ख़राबियाँ हैं वो सारी की सारी इस दवा में पाई जाती हैं। तो इस दवा का क्लिनिकल जो इस्तेमाल है वो ज़्यादातर कान के हवाले से ही किया जाता है। वैसे तो इस दवा को फॉलेज में भी इस्तेमाल किया जाता है, दर्द शकीका में इस्तेमाल किया जाता है, टॉन्सिलाइटिस में इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल चैलिडोनियम में जिस तरह राइट स्कैपुला के नीचे जहाँ पर एंगल बनता है पेन पाई जाती है, वो इस दवा के अंदर भी पाई जाती है। लेकिन मैं आपको सिर्फ कान के हवाले से सिम्टम्स बताऊंगी कि कान की किन खराबियों में हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। ये दवा जो है मदर टिंचर में भी इस्तेमाल होती है और पोटेंसीज में भी इस्तेमाल की जाती है। वो आपकी अपनी चॉइस है, आप इसको किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि कान की कौन सी ख़राबियाँ हैं जिनमें हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। एक तो जिस तरह मैंने आपको कहा कि बहरेपन में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। सेरिब्रल डेफनेस अगर पाई जाती है तो इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। ये बहरेपन की वो किस्म है जो रेयर होती है और बड़ी शदीद होती है, जिसमें पेशेंट किसी भी आवाज़ को रिस्पॉन्स नहीं देता है। टेनाइटस में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है, यानी कानों में जो मुख्तलिफ़ घंटियाँ बजने की आवाज़ें आती हैं या मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें आती हैं, जैसे कि रोडिंग की आवाज़ें आती हैं, गरज चमक की आवाज़ें आती हैं, घंटियाँ बजने की आवाज़ें आती हैं, बिन बनाहट की आवाज़ें आती हैं। तो ये कानों में जो मुख्तलिफ़ आवाज़ें आती हैं उनके लिए भी इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। फिर अगर कानों की ख़राबियाँ हमारी समात की जो नर्व है, ऑडिटरी नर्व जिसे कहते हैं, अगर उसमें ख़राबियाँ पैदा हो जाए तो फिर जो मसाइल आते हैं उसके लिए फिर हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। ये जो हमारी ऑडिटरी नर्व है ना, ये हमारे बैलेंस को और हमारी समात को कंट्रोल करती है। याद रखिए कि अगर आपके कान ख़राब होते हैं ना तो उस कान की ख़राबी की वजह से आपको चक्कर भी आते हैं। तो ये हमारा जो बैलेंस कायम करना है ना अपनी बॉडी का, कि हम एक बैलेंस हालत में बैठे होते हैं, हमें चक्कर नहीं आते, हम गिरते नहीं हैं, तो ये हमारी ऑडिटरी नर्व है जो इसको कंट्रोल करती है। लिहाजा अगर इसकी ख़राबियाँ आती हैं तो इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। हमारी जो समात की नर्व है अगर उसकी वीकनेस पाई जा रही है या वो अपनी हैयत जो है उसकी बिगड़ गई है, उसके बाद जो मसाइल आते हैं उसमें हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा एक और बहुत रेयर डिसऑर्डर है अंदरूनी कान का, जिसको मीनियर डिज़ीज़ कहा जाता है। ये इस मर्ज़ में भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। ये जो मीनियर डिज़ीज़ है इसमें चक्कर आते हैं, कानों में घंटियाँ बजती हैं, मतली होती है, कै होती है, गनूदगी तारी होती है और समात जो है कम होना शुरू हो जाती है। फिर अगर अंदरूनी कान की सोजिश पाई जाती है और क्रॉनिक सोजिश पाई जा रही है तो उस मर्ज़ में भी हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। जिस तरह मैंने शुरू में आपको कहा कि इंसानी आवाज़ों को तो मरीज़ नहीं सुन पाता है, लेकिन
جو دور کی آوازیں ہیں یا جو انسانی آوازوں کے علاوہ آوازیں ہیں، جیسے کہ آپ کو میں بلا رہی ہوں لیکن آپ میری آواز نہیں سن پا رہے، لیکن گلی میں اگر موٹر سائیکل چلی ہے یا گلی میں گاڑی گزری ہے تو آپ کو اس کی آواز آ رہی ہے، یا جو دور کی آوازیں ہیں وہ تو آپ سن پا رہے ہیں لیکن آپ انسانی آواز نہیں سن پا رہے ہیں۔ پھر اس دوا میں یہ بھی ہے کہ پیشنٹ کی جو سماعت ہے وہ تیز اور بند و بالا آواز تو سن لیتی ہے، لیکن جو لو پچ ساؤنڈ ہوتی ہے وہ پیشنٹ نہیں سن پاتا ہے۔ کانوں کی خرابی کی وجہ سے اگر چکر آتے ہیں تو بھی اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے۔ بیسیکلی اس دوا کا استعمال جو ہے وہ کانوں کے لیے ہی کیا جاتا ہے، تو لہذا کانوں کے حوالے سے آپ کے پاس کوئی بھی مسئلہ آتا ہے، بہرا پن آتا ہے، آپ کی سماعت کی خرابیاں آتی ہیں، کانوں میں بنبناہٹ کی آوازیں آتی ہیں، گھنٹی بجنے کی سی آوازیں آتی ہیں، کوئی بھی آپ کو کانوں میں روڑنگ کی آواز آ رہی ہے، گرجنے کی سی آوازیں آ رہی ہیں، تو آپ نے کانوں کے کسی بھی مسئلے میں اس دوا کو نہیں بھولنا ہے۔ کلینکلی اس دوا کا استعمال صرف کانوں کے امراض میں ہی کیا جاتا ہے، باقی ٹوٹیلٹی آف سمٹمز کی بنیاد پر آپ اس دوا کو کہیں پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور کلینکلی جو ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا، تو چینوپوڈیم جو ہے وہ کانوں کے امراض میں استعمال ہونے والی دوا ہے، لہذا اگر کوئی بھی فرد، آپ کی فیملی کا فرد، آپ کے مریض جو ہیں کانوں کے مختلف امراض میں آئیں، آپ کے پاس آئیں اور علاج کروانا چاہیں تو آپ نے چینوپوڈیم کو نہیں بھولنا ہے۔ شکریہ۔